चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि अगर इंडिया के अंदर कोई भी व्यक्ति जो है कोई ऐसे बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व है जिसके अंदर जो है वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग करता है या फिर जो है मानव तस्करी करता है, जिसके अंदर जो है किसी महिला को या किसी भी पुरुष को खरीदता है, बेचता है दूसरे व्यक्तियों के साथ मिल करके, तो उन लोगों के ऊपर क्या कानूनी कार्रवाई होगी। यानी कि अगर इंडिया के अंदर कोई भी व्यक्ति जो है दूसरे किसी व्यक्ति को खरीदता है, बेचता है, तो उस केस के अंदर उस व्यक्ति के ऊपर क्या कानूनी कार्रवाई हो सकती है। और इस वीडियो के अंदर हम ये भी जानेंगे कि अगर इंडिया के अंदर कोई भी पुलिस ऑफिसर जो है इस बिजनेस के अंदर, इस व्यापार के अंदर दूसरे किसी व्यक्तियों के साथ शामिल है, जिसके अंदर जो है वो दूसरे व्यक्तियों की हेल्प करता है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाने के लिए, ह्यूमन ट्रैफिकिंग करने के लिए, तो उस केस के अंदर जो है उस पुलिस ऑफिसर के ऊपर क्या कानूनी कार्रवाई हो सकती है और उस पुलिस ऑफिसर को कितने साल की सजा हो सकती है। तो चलिए, अगर आप भी इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को इंडिया में चल रहे दिन प्रतिदिन कानून की जानकारी लेने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए, इसमें सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि किस बिजनेस को, किस व्यापार को जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग समझा जाता है, यानी कि किस चीज को जो है मानव तस्करी जाना जाता है। अगर इंडिया के अंदर कोई भी व्यक्ति जो है कोई ऐसे व्यापार के अंदर शामिल है जिसके अंदर जो है वो किसी भी व्यक्तियों को खरीदते हैं, बेचते हैं एक सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन करने के अंदर, तो उस चीज को जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग समझा जाता है। यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति जो है इंडिया के अंदर कोई भी पुरुष को, कोई भी महिला को खरीदता है या फिर बेचता है एक ही पर्पस है, यानी कि उसका सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन करने के लिए, तो उस चीज को जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग समझा जाता है, यानी कि मानव तस्करी जाना जाता है। तो उस केस के अंदर जितने भी लोग जो है उस व्यापार के अंदर शामिल होंगे उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो चलिए, इसमें दूसरा सवाल ये आता है कि किन किन कंडीशंस के अंदर, किन किन सर्कमस्टांसेस के अंदर, कैसी कैसी सिचुएशंस के अंदर ये जाना जाएगा कि एक व्यक्ति को जो है दूसरे व्यक्ति द्वारा खरीदा जा रहा है या फिर बेचा जा रहा है। अगर कोई भी व्यक्ति जो है दूसरे किसी व्यक्ति को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करता है, यानी कि एक जगह से दूसरे व्यक्ति को बेच देता है, या फिर जो है खुद जो है कोई भी महिला को, किसी भी पुरुष को, किसी भी एक पर्सन को दूसरे व्यक्ति से खरीदता है कोई भी सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन करने के पर्पस से, तो उस चीज को जो है ह्यूमन ट्रैफिकिंग समझा जाता है। और अगर कोई भी व्यक्ति जो है किसी दूसरे व्यक्ति को बेच रहा होता है, उसे गाली गलौज करता है, उसे किडनैपिंग करता है, यानी कि किडनैप करके जो है दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट करता है, किसी दूसरे व्यक्ति के हवाले कर देता है, और उस केस के अंदर अगर इंडिया के अंदर कोई भी पब्लिक सर्वेंट या फिर कोई भी पुलिस ऑफिसर जो है दूसरे किसी व्यक्ति की मदद करता है ह्यूमन ट्रैफिकिंग करने के लिए या फिर जो है मानव तस्करी करने के लिए, यानी कि हेल्प करता है एक व्यक्ति की दूसरे व्यक्ति को जो है दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट करने के लिए, तो उस केस के अंदर उस पब्लिक सर्वेंट, उस पुलिस ऑफिसर पे भी कानूनी कार्रवाई हो सकती है। तो चलिए फटाफट से ये जान लेते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति जो है इंडिया के अंदर ऐसे कोई भी व्यापार के अंदर शामिल है तो उस चीज के अंदर उस व्यक्ति को कितने साल की सजा हो सकती है। इसमें सबसे पहली पनिशमेंट ये आती है कि अगर कोई भी व्यक्ति जो है दूसरे किसी व्यक्ति को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करता है एक एक्सप्लॉयटेशन के पर्पस से, यानी कि उसका सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के पर्पस से, तो उस केस के अंदर उस व्यक्ति को कम से कम 7 साल की जेल हो सकती है, जिसे बढ़ा करके 10 साल भी किया जा सकता है। इसमें दूसरी पनिशमेंट ये कहती है कि अगर कोई भी व्यक्ति जो है एक से ज्यादा लोगों को खरीदता है, बेचता है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करता है, तो उस केस के अंदर उस व्यक्ति को कम से कम 10 साल की जेल हो सकती है, जिसे बढ़ा करके लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी किया जा सकता है, यानी कि जिसे बढ़ा करके उम्र कैद भी किया जा सकता है। और वहीं अगर हम बात करें कि अगर कोई भी व्यक्ति जो है एक 18 साल से छोटी किसी भी एक माइनर को खरीदता है, बेचता है एक सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन के पर्पस से, यानी कि किसी भी एक 18 साल से किसी भी एक बच्चे को खरीदता है या फिर बेचता है, तो उस केस के अंदर ऐसा करने वाले व्यक्ति को कम से कम 10 साल की सजा हो सकती है और जिसे बढ़ा करके उम्र कैद भी किया जा सकता है। और अगर कोई भी व्यक्ति जो है एक से ज़्यादा बच्चों को खरीदता है या फिर बेचता है, तो उस केस के अंदर उस व्यक्ति को कम से कम 14 साल की जेल हो सकती है और जिसे बढ़ा करके उम्र कैद भी किया जा सकता है। तो चलिए, इसमें सबसे बड़ा सवाल तो यही आता है कि अगर कोई भी पुलिस ऑफिसर या फिर कोई भी पब्लिक सर्वेंट किसी भी ऐसे व्यापार के अंदर किसी भी एक दूसरे पर्सन की हेल्प करता है मानव तस्करी करने के लिए, तो उस पुलिस ऑफिसर को कितने साल की सजा हो सकती है।
सेक्शन 370 क्लॉज 7 आईपीसी ये कहता है कि अगर कोई भी पुलिस ऑफिसर, कोई भी पब्लिक सर्वेंट, कोई भी एक मानव तस्करी के अंदर इन्वॉल्व होते हैं तो उस पुलिस ऑफिसर को, उस पब्लिक सर्वेंट को कुछ साल की सजा नहीं होगी, बल्कि उन व्यक्तियों को जो है उम्र कैद की सजा डायरेक्टली हो जाएगी। यानी कि जो है उनको जो है तब तक की जेल में रहना पड़ेगा जब तक कि उनकी डेथ नहीं हो जाती। इंडिया के अंदर कई लोगों को जो है अपने कानूनों की नॉलेज बिल्कुल भी नहीं होती, इसलिए वो जो है चाहकर भी कुछ नहीं कर पाते और इसी कारणवश जो है वो दूसरे व्यक्तियों के दबाव में रह करके पूरी जिंदगी निकाल देते हैं। अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। धन्यवाद।